यह IB की टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। इसमें प्रॉब्लम आ रही है U5 एरर। और U5 एरर आने की वजह ये है कि ये पीछे से जो डोर लैश होता है ये ख़राब हो गया है, इसकी वजह से U5 एरर आ रहा है। ये देखिए मैंने पेचकस लगाया